ये है अल्लाह की बनाई दुनिया की सबसे चालाक पक्षी, जिसके सामने सारे इंजीनियर्स फेल है। इस पक्षी का नाम है पेंडुलिन टिट, जो अपने एक यूनिक घोंसले की वजह से जानी जाती है। दरअसल ये पक्षी अपना घोंसला इतनी चालाकी से बनाती है कि इसके बच्चों को कोई छू भी नहीं सकता, क्योंकि सबसे पहले तो ये अपना घोंसला पेड़ की टहनी के सबसे आखिरी में बनाती है, जिससे कि कोई बंदर या भालू वहां तक ना पहुंच पाए। और उसके बाद अगर कोई सांप या छिपकली पहुंच भी गया तो भी बच्चों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि ये अपने घोंसले में दो रास्ते बनाती है। एक जो बड़ा रास्ता होता है वो फेंक होता है, और जो मेन रास्ता होता है वो काफी छोटा होता है, जिसे वो हमेशा ढक कर रखती है। मतलब सेफ्टी की फुल गारंटी है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे?